अपने काव्य संग्रह युद्ध तुम्हें करना ही होगा से मैं उसकी 36वीं कविता का वाचन करूंगा, तुम रहो स्वयं की ओर। यह देश के संबंध में कविता है। इसके पीछे मैं और मेरा पुत्र दोनों लोग हैं। मेरे ये जो वीडियो बना रहा है मेरा पुत्र ही है, जो सामने आने से कतरा रहा है। तुम रहो स्वयं की ओर, तुम रहो स्वयं की ओर, हम रहें स्वयं की ओर। आओ सीमा रेखा खींचें, उसके पीछे रहना सीखें। अपने सीमांकित क्षेत्रों को निज भावों से विधिवत सींचें। अपने निर्धारित खंडों में बस हम ही दिखें चहुओर। तुम रहो स्वयं की ओर, हम रहें स्वयं की ओर। माना विचार से एक नहीं पर रहना दोनों को है ही। सो सुंदर निज आचार करें और प्रेम पूर्ण व्यवहार करें। सोचें तो अपना हित सोचें, न कि एक दूजे का हित सोचें। यदि विचार सुंदर होगा तो ही व्यवहार सुखद होगा। यदि इसका विक्रम कर डाला उसका परिणाम दुखद होगा। तो ध्यान रहे यह तुम्हें सदा, टूटे न प्रेम की डोर। तुम रहो स्वयं की ओर, हम रहें स्वयं की ओर। तुम निज स्वक्षेत्र में कार्य करो, जैसा चाहे व्यवहार करो। पर ध्यान रहे यह सदा, तुम्हें नहीं कपटपूर्ण अपकार करो। तुम उतना ही कर सकते हो जो ममहित के विपरीत न हो। तुम उतना ही कर सकते हो जो मम हित के विपरीत न हो। तुम उतना ही बढ़ सकते हो जिसमें बाधित मेरे हित न हो। मैं भी अस्तित्व का ध्यान रखूं, तुम भी अस्तित्व का ध्यान रखो। इसमें सबका ही हित होगा, एक साथ विकास का स्वाद चखो। यदि तुम मम नाश पे उतरोगे, मैं भी विनाश पर उतरूंगा। मत समझो मुझको शांतिदास, मैं सर्वनाश पर उतरूंगा। फिर तो ऐसा द्वंद्व मचेगा, युद्ध होगा घनघोर। तुम रहो स्वयं की ओर, हम रहें स्वयं की ओर। हम अपने क्षेत्र में वास करें और हास करें, परिहास करें। यह कभी संभव नहीं हो सकता, अन्याय सहें, अन्याय करें। तुम निज संस्कृति का प्रसार करो, पर क्षेत्र सीमित हो यह प्रसार। ऐसा न हो कि इतने बढ़ जाओ, मेरी संस्कृति तक चढ़ आओ। यह किंचित सहन नहीं होगा, संस्कृति का दमन नहीं होगा। निज संस्कृति के हेतु सदा हम संघर्ष करें घनघोर। तुम रहो स्वयं की ओर, मैं रहूं स्वयं की ओर।